HP का ई लैपटॉप को खाली ऑन करने में आधा घंटा लग गया गजब। और कस्टमर को लगता है कि एंटीवायरस डालने से लैपटॉप वो फास्ट हो जाएगा। ऐसा नहीं होता भैया, इसलिए हम इसमें 128 GB का SSD डाल रहे हैं और हार्ड ड्राइव को सेकेंडरी बनाने के लिए कैडी। एंटीवायरस का काम तो वायरस है तो उसको भगाएगा और अब आने नहीं देगा, इतना ही तो काम होता है, उससे फास्ट थोड़ी होता है लैपटॉप। हम तो हार्ड ड्राइव को हटा के प्राइमरी में SSD को लगा दिया और सेकेंडरी के लिए हार्ड ड्राइव को रखे हैं। देखो SSD में ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर दिए जिससे सिस्टम तो फास्ट हो गया, इसके बाद का कार्यक्रम तो तुम जानते हो।